नमस्ते मम्मियों, स्वागत है मम्मी बच्चा केयर में। आज जानिए सर्दी खांसी से बच्चे को बचाने के आसान घरेलू उपाय। पहला उपाय, बच्चे को हमेशा हल्के लेकिन गर्म कपड़े पहनाएं ताकि ठंडी हवा से बचाव हो सके। दूसरा उपाय, कमरे की हवा नम रखें, जरूरत हो तो हल्की भाप दें ताकि बच्चे की नाक साफ रहे। तीसरा उपाय, सोने से पहले हल्की सरसों या नारियल तेल की मालिश करें, इससे शरीर गर्म रहता है और नींद भी अच्छी आती है। चौथा उपाय, बच्चे का बिस्तर और खिलौने रोज साफ करें ताकि कीटाणु दूर रहें। अगर ये टिप्स मददगार लगी तो वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। मम्मी बाका केयर।